अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है तुहाडा। तो सारे दोस्त ठीक ठाक हो सो। अज तक दिखने पे असा अपना मिनी फार्म ये फार्मी गई ये देख उत्ते कवा चढ़िया बैठे जैको असा कहाँ सड़ने ये बहुत सियाणा थी ने। तो ये बच्चा खड़े से सदा जिठे वे ये उगल चाड़ी पे जर्सी दी गाय सही। असा तो को दिखने फिर हाँ भाई सबको पता ही कहाँ नहीं ये सही सारा कट्टा से ये वही मंझ वे पे सारी असा से तो दिखाऊँ असा एक मंझ जरा ना वी पिए मेरी मंझ है साढ़े को पट्ठा है का ना घा है का ना सिर्फ भूं देते खड़न से ये जरा ना हिण जानवर हैं। पर तो को कट्टा जरा ना नजर आना पैसे वो नवी मंझ हुई है। ना ना विशाख का कट्टा मादा में कटी है। ये भी मान से वे भी है बहुत चंगी झोटी है तो आपको दिखाऊं। थाने चढ़ा बहुत सोना सोना है इंदा 2,35,000 रुपया जरना कीमत लगी है तो आपको चढ़ा इंदा दिखाऊं चा। ये मंझ नवी सही पिए आज भी आ पाई है साको पता ही कहाँ है ये माहिंदा साको सही या मंझ ने सही ये जरा ना खीर 14 के 15 किलो खीर देंगे देख दोस्तों। ये सही देसी गाय तो ये भी बहुत अच्छी नस्ल की है। ये 7-8 महीने के भाड़े मैं तो अपने जब तक ये सारा मिनी फार्म है सही।